Good morning students and welcome back. In the last lecture we started a new lesson, weeds in the garden, and half of the lesson was explained to you. Now we will move forward. Before that I would like to revise what happened in the last lecture. It is about a boy Anshuman, whose name is Anshuman. He had some bad habits and his parents were worried about that and they wanted to remove that bad habits from his. So they tried their best, started, they scolded, they warned him, they said him this one with love and all, but still he was not trying to understand that he is doing some mistakes, and he followed with that mistake and he didn't get an idea that some bad habits are has come to his life unwantedly. Okay, उसे पता नहीं था कि वो जो बुरी आदत है उसने उसे जकड़ ली है. तो दिस पेरेंट्स वांटेड टू रिमूव दैट बैड हैबिट्स एंड दे वर ट्राइंग देयर बेस्ट टू डू एंड वन अपॉर्चुनिटी केम एंड दैट वाज दैट व्हेन अंशुमन वेंट टू हिज पेरेंट्स फार्म देयर हिज फादर ट्राइड टू रिमूव दिस बैड हैबिट्स इन one form giving him a lesson that what he is doing. Now let's see, proceed with that. Okay, till here we have explained that they went to the farm and he was told to remove the weeds, and which the seedling was small, he was able to remove it very easily. But when he went further, the plant was grown little further bigger in size and he was unable to remove that. He tried his best and tried to uproot. Now let's see what he was able to do it or not. He told us, let's continue from here. See, after a while they came upon the same weed, but there it had grown slightly bigger. Anshuman's father told him to pull out this plant. He told him to uproot the weed carefully, making sure that no trace of the roots was left in the soil. Okay, till here we have completed. He again says to uproot that and says that no part should be remain in the soil, otherwise it will again grow up. Otherwise the weed can grow again. Anshuman uprooted the plant carefully, twisting it and pulling it hard so that all of it came out. So how he uprooted it? He twisted it, pulling it hard. जब कोई भी plants एकदम deep root अंदर चला जाता है तो उसको निकालना मुश्किल होता है. जब पौधे थोड़े बड़े हो जाते इट इज़ डिफिकल्ट टू अप्रूट इट. ओके, बट ही ट्राइड इट, ट्विस्टिंग इट एंड पुलिंग इट आर्ट. देन हिज फादर ड्रू हिज अटेंशन टू द सेम वीड ग्रोइंग एट सम डिस्टेंस. अगेन ही शो, ओके, अगेन वन मोर थिंग, ही ड्रू हिज अटेंशन टू द सेम वीड ग्रोइंग एट द सम डिस्टेंस. मतलब वही वीड जो अनवांटेड प्लांट था दूसरी जगह पे थे तो उन्होंने उसका ध्यान वहाँ पे केंद्रित किया. देयर इट हैड ग्रोन इनटू अ बिग प्लांट. अभी जो वीड्स था वो और बड़ा हो चुका था विथ टाइनी फ्लावर्स एंड डार्क फ्रूट. तो नेचुरली दैट रूट्स विल बी वेरी हार्डन इन द सॉइल. इट वॉज नॉट क्वाइट इजी टू रिमूव दैट. तो लेट्स सी, दे कुड बी क्वाइट डेंजरस. वी मजंट लीव इट ग्रोइंग देयर. टेक इट आउट, सेड अंशुमन फादर. व्हाट इज फादर सेइंग? इफ यू लीव दिस प्लांट इट विल ग्रो वास्टली, पूरी तरह से फैल जाएगा. तो इट इज़ नेसेसरी टू रिमूव इट. तो ही टेल्स अंशुमन टू टेक इट. अंशुमन हेल्ड द प्लांट इन हिज हैंड्स एंड गेव इट अ टग. द वीड डिड नॉट मूव एट ऑल. अंशुमन व्हाट डिड ही हेल्ड द प्लांट इन द हैंड एंड गेव इट अ टग. मतलब एक पुल देने की कोशिश की. सी ओवर हियर, ही इज ट्राइंग, इज टगिंग इट दैट प्लांट. इट इज़ ग्रोन अप, द प्लांट इज ग्रोन लिट बिगर. He pulled harder and harder, but to no avail. उसने बहुत कोशिश की पुल करने के लिए, but उसकी मेहनत जाया गई. It was not able to remove it. I cannot get this out, explained Anshuman. It has gone too deep into the soil. What he says? I can't remove it. Its roots are very deep in the soil. So then his father brought some implements, then dug around the weeds and with great effort pulled it up. तो वॉट इज फादर डिड, ही ब्रॉट सम टूल्स, इम्प्लीमेंट्स मतलब टूल्स, औजार, जो मिट्टी खुदाई करने के लिए पावड़ा या कुछ और चीज़ों की जरूरत पड़ती है जिसके द्वारा प्लांट्स को निकाला जा सके.
तो हिज फादर पॉट दैट इम्प्लीमेंट एंड डग अराउंड द वीड, यानी उसके आजू बाजू को डग किया, सॉइल को लूजन किया, उसके बाद उस प्लांट्स को बाहर निकाल दिया. When they were returning home after the hard work, Anshuman's father mentioned, habits are like weeds. अभी वो घर लौटते वक्त तो क्या बोलते अपने बेटे से, अपनी आदतें भी ये weeds जैसी ही होती है. The longer you allow them to grow, the harder is to uproot them. यानी आदतें भी ऐसी होती, जितने वो अपने आप के अंदर फैलने को आप दोगे, मौका दोगे उसको बढ़ने के लिए, वो उतना ही बढ़ता जाएगा, अंदर ये जाएगा, उसके से बाहर निकलना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा. इट इज़ वाइज टू गेट रेड ऑफ दम व्हेन इट इज़ इजी टू डू सो. ये समझदारी की बात होती है, अगर वो जब पहली बार आप गलती कर रहे हो तो गलती का एहसास हो रहा है तो आपको उसी वक्त आप वो गलत काम करना छोड़ दो, ताकि वो गलतियाँ आपके बार हावी ना हो और आप वो उसको बार बार दोहराते रहे. इट इज़ क्वाइट नेसेसरी टू गेट रेड ऑफ दम. और जब पहले वक्त होगा तभी काफ़ी आसान होता है अपनी गलतियों को सुधारना, जब वो आपकी आदतें बन जाए, ज़रूरत बन जाए, तो इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट. अंशुमन रियलाइज द ट्रूथ इन हिज फादर्स वर्ड. अभी अंशुमन को महसूस होने लग गए कि पापा जो बोल रहे, जो पापा के शब्द है वो काफ़ी सही है. Throughout his life, he never forget that early morning on the farm with his father. तो अपनी जिंदगी मतलब आगे चल के जब वो बड़ा होगा तब तक वो उसको ये बात हमेशा याद रही, वो जो वॉक वो अपने पिताजी के साथ गए थे, जब वो कुछ एक सीख सीखी थी उसने ज़िंदगी के बारे में, वो कभी वो भूल नहीं पाया. तब उसे एहसास हुआ कि वो क्या गलती कर रहा था और उस गलती से वो बाहर निकल आया. अब उसको महसूस हो रहा है कि वो एक दिन था जिससे उसको अपनी गलतियों से बाहर आने का मौका मिला और उसके फादर ने उसकी काफ़ी उसके लिए मदद की थी. ओके, सो अंशुमन रियलाइज करता है द ट्रूथ इन हिज फादर्स वर्ड थ्रू आउट हिज लाइफ, ही डिड नॉट फॉरगेट इट. तो आप लोग भी ऐसे ही करिए, आप में अगर कोई गलत चीज़ें झूठ बोल रहे हो या किसी चीज़ को छुपा रहे हो, कुछ गलतियाँ कर रहे हो, तो जब आपको पता है कि आप गलतियां कर रहे हैं तो उसी को उस वक्त ही अलग कर दीजिए अपने लाइफ से, उसे हावी होने मत दीजिए. जब वो आदत बन जाएगी, ज़रूरत बन जाएगी आपकी, तो आप मुश्किल में पड़ जाएंगे और आपका फ्यूचर भी मुश्किल. आपके पर कोई विश्वास नहीं करेगा, आप कितने भी चाहो, अगर जब आप सच बोलोगे तो. कोई भी जब बैड हैबिट्स है तो आपको पेरेंट्स जब मना करते डोंट डू दिस, इट विल क्रिएट प्रॉब्लम फॉर यू, झूठ मत बोलो, इस चीज़ को ये मत करो, गंदी आदतें मत सीखो, गलत चीज़ें मत सीखो, जब ये आपको कहा जाता है तो उन्हें पता है कि इसका एक अंत क्या होगा, उन्हें उसका फ्यूचर में इसका क्या प्रभाव होगा उन्हें अच्छी तरह से पता है. इसीलिए वो आपको नहीं चाहते कि वो आप उस मुश्किलों में या कठिनाई से गुजरे. तो यू हैव टू लिसन योर पेरेंट बिकॉज दे आर एक्सपीरियंस वन एंड दे नो द इससे क्या आपको दिक्कतें लाइफ में आएगी. ओके, आई होप यू अंडरस्टैंड दिस लेसन. आप भी कुछ इसके इस लेसन से सीख सकते हैं. यही सीख है कि आप अच्छाइयों को अपनाइए, गलत जो भी चीज़ें हैं, आप बुरी आदतें हैं उसको हटा दीजिए अपने लाइफ से, ताकि एक नागरिक एक फ्यूचर अच्छे इंसान बन के दिखा, फ्यूचर में एक अच्छा इंसान बनिए. ओके, दिस इज़ व्हाट द स्टोरी बियॉन्ड दिस लेसन एंड देयर इज अ मोरल ऑल्सो, कि आपको कुछ सीखना है, सीख भी मिलती है आपको जिसकी वजह से. ओके, थैंक यू.